आज हमने गिम्बल लिया है और देखते हैं इसमें स्टेबलाइजेशन कैसा आता है। मैंने कनेक्ट कर लिया है, इस पर फर्स्ट व्लॉग है और अभी हम डाउन टाउन की गलियों में घूम रहे हैं। तो सर सबवे स्टेशन इज डाउन, तो मुझे यहाँ से 1 नंबर की एक लाइन येलो लाइन दे रही है टुवर्ड्स स्टीफन एवेन्यू। शेफर्ड पे उतर के देखते हैं कि कैसा है। अभी देखो ये कार्ड है, मैंने इस कार्ड से एंट्री करनी वॉलेट में। फर्स्ट ब्लॉग है गिम्बल से। फिल्म के डब्बे फेंकते नहीं है। ये यहाँ पे काम चल रहा है, देखिए यहाँ पे ये क्लीन करते हैं उसको, सीढ़ियों को। तो अब हम ऊपर जाएंगे तो हमारा जो गिम्बल है वो पूरा ऊपर भी जाता रहेगा। तो ये अच्छा एक्सपीरियंस है गिम्बल के साथ। देखते हैं कैसा रहता है। इस फोन का जो यूज़ है हम ब्लॉगिंग के लिए करेंगे, ज़्यादा कुछ करना नहीं होता। दिस इज द बस एग्जिट। डू यू नो द बस एग्जिट? The bus exit. Yeah. Exit? Yeah. Oh, yeah. You look in the exit? Yeah. Yeah, there. तो ये कोई टोकन लगाने की जरूरत नहीं है, अपने आप खुल गया। और जाते टाइम टोकन लगाना है। ये देखो $3.5 कट गया इसका। अभी जो $3.5 जो प्राइस लगा है इसका 2 घंटे चलेगा। तो ये हम बाहर आ गए हैं और आवाज़ आपको आ रही होगी। आज हम आपको टूर कराएंगे लाइब्रेरी का। तो देखते हैं लाइब्रेरी के टूर के लिए हमारे जो गिम्बल है वो कितना स्टेबल रहता है। और मैं इसको कहीं भी घुमाऊंगा ये अपने आप घूमेगा। तो हम आ गए हैं बाहर। तो कौन सा साइड में बाहर आए ये मुझे पता नहीं है, तो यहाँ से मुझे गूगल करना है कि हम किस साइड में बाहर हैं। तो देखते हैं लाइब्रेरी किधर पड़ती है। तो अभी हमारा कैमरा काफ़ी स्टेबल है और अभी हम असली ब्लॉगर लग रहे हैं एकदम। तो ये लाइन काट देंगे म्यूजिक का डाल के।
ये बिल्डिंग बन रही है कोई, तो देखते हैं स्टीफर्ड एवेन्यू की। तो लाइब्रेरी हमारी पड़ेगी सीधे उस तरफ। तो हम आपको स्ट्रीट व्यू भी दिखाते हैं और लाइब्रेरी भी दिखाते हैं। तो हमारा फ़ोन अभी हिल नहीं रहा है, एकदम असली गिम्बल वाली मस्त फीलिंग आ रही है। बिल्कुल भी फ़ोन नहीं हिल रहा है हमारा। तो जिस तरफ ही हम कैमरा करेंगे उसी तरफ ये घूम जाएगा। तो अभी हमारा रास्ता है 9765, तो हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी जाएंगे ताकि हमें कोई जाने के लिए अलाउ करें। तो अभी हमने रोड क्रॉस कर लिया और चलते हैं। ये किसी ने साइकिल की बहुत बांधा हुआ है यहाँ पे। लोग सुना है होमलेस चोरी बहुत कर लेते हैं, इसलिए सेफली बहुत उम्मीद है आज का व्लॉग आपको पसंद आएगा, क्योंकि हिल नहीं रहा है, काफ़ी गिम्बल से अच्छा हुआ है। और आपको थोड़ा सा स्ट्रीट व्यू कराते हैं। तो इसके दबाते ही सीधा